हॉबी सिंगू। मैं बताती हूँ कैसे खांसी ठीक कर सकते। पहले हमको एक शॉप जाके हमको एक न्यू स्टीम लेना। तो हमको जब 3 o'clock पे आएगा तो 12 o'clock पे आना। तो हमको पसीना आना चाहिए। तो हमको अच्छे से फर्क और ये ब्रीथ लेना। तो हम कुछ भी खा सकते बाहर की, कुल्फी की, बर्गर की, फ्रेंच फ्राइज, कुछ भी। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो वापस आना हमारे वीडियो में।